सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मेरे दोस्तों, बेल आइकन की घंटी बजा के मेरे अच्छे मित्र मेरे दोस्त बने। हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे दोस्तों, मेरे शिगर हेलो, मेरे बब्बर शेरो। आज मैं लेके आया हूँ कॉन्ट्रैक्टर वायरिंग। जो पिछले बारी मैंने आप 1 महीने 2 महीने पहले एक वीडियो डाली थी, जो आपको समझने में काफ़ी प्रॉब्लम आई थी इसकी वायरिंग कैसे है। तो मैं ये वायरिंग लेके आया हूँ, आपको काफ़ी रिजनेबल, काफ़ी आसान है कि एक डायग्राम के थ्रू आपको समझाऊँगा, जो आपको इससे नॉलेज मिलेगी। अदरवाइज़ इसमें कोई गलती होगी है तो प्लीज़ माफ़ करना। तो मैंने, क्योंकि हमारे को वीडियो बनाने में इतने कटिंग करनी पड़ती है, रिटेक करनी है, इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम कुछ छूट जाती है। तो एक वीडियो शूट करने के लिए हमें 2 या 3 दिन लग जाते हैं, क्योंकि उसकी कटिंग करवाने में, उसमें क्या क्या चीज़ें डालनी है, कौन सी चीज़ रह जाती है। क्योंकि घर पे वीडियो शूट करते ही पड़ते हैं, काफ़ी बार दोबारा कोई मेमोरी में डिलीट करनी पड़ती है क्योंकि फुल हो जाती है, फिर वीडियो अपलोड करते हैं तो फिर उसको छोटी करनी पड़ती है। तो कुछ चीज़ें रह जाती हैं, उसके लिए क्षमा मांगता हूँ। तो आज ये वीडियो लेके आया हूँ जो आपको काफ़ी समझने में आसानी होगी। जिन्होंने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया है भाइयों, प्लीज़ सब्सक्राइब करेंगे, मेरे अच्छे मित्र बने, मेरे अच्छे दोस्त बने, क्योंकि काफ़ी नॉलेज मैं लेके आऊँगा जो आपको समझने में काफ़ी आसानी से मिलेगी और काफ़ी नॉलेज मिलेगी। जो ये नॉलेज आप अपने जो जितने भी अपने साथ जो छोटे हैं, जो जूनियर्स हैं, वो मैं आज ये वीडियो लेके आऊँ, आप डायग्राम के थ्रू आपको समझाऊँगा। इसको पूरी वीडियो को देखें और प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। लाइक करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि मेरी वीडियो इतने लोगों ने लाइक करी है, तो कुछ तो मिलना चाहिए तो मेरे को भी। तो इसलिए आप प्लीज़ मेरे को लाइक करें। तो सोचता हूँ ये वीडियो कॉन्ट्रैक्टर वायरिंग की आप करते हैं और आसानी से करते हैं। अदरवाइज कोई प्रॉब्लम छोटे बीच से छूट जाती है, उसके लिए मुझे पहले ही आपको सॉरी बोलता हूँ। मैं मास्टर कुल एक सिंह करते हैं स्टार्ट वायरिंग, क्योंकि सामान सारा रेडी है। तो अब स्टार्ट करते हैं। हाँ जी दोस्तों, मैं आ गया है, मैंने कॉन्ट्रैक्टर का पहले ही कॉन्ट्रैक्टर का वायरिंग बना रखी है। तो आज आपको मैं कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग बुलाता हूँ। जो जल जाती है, अगर कोई स्पार्किंग होती है, पूरी वायरिंग शॉर्ट हो जाती है, तो आप कैसे करें। तो मैं आज आपको कॉन्ट्रैक्टर की वायरिंग बताता हूँ। जो पिछली वीडियो में तो कुछ रह गया था, तो इस वीडियो में बना रहा हूँ। ये अभी नॉर्मल बना रहा हूँ, आपको जो कॉन्ट्रैक्टर में है आपको समझ आ जाए आराम से, जो आप आराम से इसकी वायरिंग कर ले। एडवांस भी लेके आऊँगा, इसे नेक्स्ट वीडियो में डालूँगा जो एडवांस। तो ये नॉर्मल है, जो आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। और जो कॉन्ट्रैक्टर जल जाता है, वायरिंग शॉर्ट होती है, वो आपको आसानी से इसकी रिपेयरिंग कर लेंगे। तो आप स्टार्ट करते हैं इसकी रिपेयरिंग। हम पहले, ये आपने 4 पॉइंट देखे होंगे, 1 2 3, न्यूट्रल, लाइन, अर्थ, सीपी। हम दोनों की ये तो फेस न्यूट्रल है। तो अर्थिंग तो हमारे मेन है कि अगर किसी घर में नहीं रहती होती है तो आपने कस्टमर को बोलना है कि अर्थ करवा लीजिए, क्योंकि अर्थिंग में ये फ़ायदा होता है कि शॉर्ट सर्किट होता है तो मशीन जल्दी से एनसीबी ट्रिप कर जाता है। अदरवाइज़ कोई इसमें करंट भी लग जाता है, तो अर्थिंग के बिहाफ में अगर आपको कोई पॉइंट लगा होगा, छूट जाता है, अर्थ हो जाता है, तो आपकी बॉडी से जो अर्थ मिल जाएगी तो आपको कोई शॉर्ट नहीं लगेगा। तो अर्थिंग होनी चाहिए। और कंप्रेशर की फेस के लिए ये हमारे जो आजकल डैकिन में आ रही है वायरिंग, तो डैकिन रिवर्स आउटडोर में सप्लाई घूम के पीसीबी में आती है, फिर इसकी इंडोर कहते हैं सप्लाई चलती है। तो आजकल मैं आपको ये वायरिंग बताता हूँ, इसकी वायरिंग कैसे है। पहले हम ले लेते हैं लाइन को, एल लाइन 1 नंबर पे। इसकी तार सीधी पहले कंडक्टर के पॉइंट पे लग जाएगी, और लाइन की ही यहीं से दूसरे पॉइंट से जो रिवर्स जो सप्लाई आपने दे दी है, तो इसकी हम दूसरी सप्लाई आउट हमारे रनिंग कैपेसिटर पे लगा देते हैं। और रनिंग कैपेसिटर से रिवर्स हमारे कंप्रेसर को जानी चाहिए, जो हमें जो हमारे कंप्रेसर को पावर चाहिए।
ये रनिंग के थ्रू, कनेक्टर के थ्रू इसकी रनिंग की वायरिंग कहते हैं, सप्लाई मिलेगी कंप्रेसर को। अब करते हैं, अब न्यूट्रल देते हैं। न्यूट्रल सीधी हम दूसरे छोर पे लगा देंगे, दूसरे साइड पे। और ये आपने रिले देखी होगी, ये रिले लगी होती है कॉन्टैक्टर के बीच में, जो हम इसे प्रेस करते हैं अप डाउन होती है। ये इसलिए होती है कि रिले में पॉइंट सप्लाई इसलिए देनी पड़ती है क्योंकि रिले हमारी जो बिजली की जो होती है उसको लोड को संभालती है और कॉन्टैक्टर को सप्लाई देती है, जिससे हमारे कंप्रेसर की सेफ्टी हो जाए। तो हमें न्यूट्रल कहते हैं, न्यूट्रल के लूप बना के रिले को सप्लाई दे दी। ठीक है जी। और ये न्यूट्रल की हमें ये डायरेक्ट हमें कंप्रेसर को दे दी। ये होगी न्यूट्रल भी दे दी हमने, कंप्रेसर में कॉमन भी दे दी, रनिंग भी दे दी। अब देनी है फ़ैन मोटर। आप देख रहे होंगे ये फ़ैन मोटर मैंने बनाया हुआ है। ये फ़ैन मोटर इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि फ़ैन मोटर में कैपेसिटर लगा लगाया आता है, कुछ मॉडलों में लगा लगाया आता है, कुछ मॉडल में नहीं आता। ये वो बता रहा हूँ जिसमें लगा लगाया था उसकी वायरिंग। मैग्नेक्स में आपको 3 वायरिंग जो होती है उसकी कैपेसिटर की, जो आपको नहीं समझ आती है, तो आपको मैं न्यूट्रल से कैसे इसको कैपेसिटर को देनी सप्लाई, वो भी आपको पूरी बताऊँगा। ये मैंने आपको बना रहा हूँ जो आपकी कंडक्टर की जो वायरिंग होती है, जो आपकी 2 तारें जो मोटर पे निकलती हैं, तो आज उसकी बनाते हैं। इसी की एक न्यूट्रल हमने दे दी फैन को, और लाइन दूसरी भी दे दी हमने फ़ैन को। ये हमारे फ़ैन को सप्लाई मिल गई है। कंप्रेसर जो आपका जैसे ही कंप्रेसर स्टार्ट होगा तो आपकी फ़ैन मोटर भी स्टार्ट होगी, जो कि ज़रूरी है क्योंकि हेड प्रेशर के लिए फ़ैन को सही स्पीड में चलना ज़रूरी है, नहीं तो ये मशीनरी ट्रिप हो जाती है। तो ये है फ़ैन की। अब आप सोच रहे होंगे एक पॉइंट छोड़ दिया आपने। ये हमारा जो लाइन जो आउट जो होती है, जो इंडोर से होकर आउटडोर से होकर फिर पीसीबी में जाती है, इसकी वायरिंग हम दूसरे छोर पे हम इसकी इस पॉइंट पे दे देते हैं, क्योंकि रिले को करंट मिल गया है। जब इसकी सप्लाई इसमें जाएगी तो रिवर्स होकर दोबारा पीसीबी के थ्रू आउटडोर में आएगी। तो ये है, अब हमारी रहेगी स्टार्टिंग के लिए हम स्टार्टिंग दे दी है। ये हमारी वायरिंग है कॉन्टैक्टर की। आप इसमें चाहें हम OLP लगा सकते हैं, जो हमारा रिले ओवरलोड होता है OLP, इसकी 2 पॉइंट होते हैं। आप कॉमन का इसके थ्रू भी दे सकते हैं, सेफ्टी के लिए इसमें नहीं लगा होता क्योंकि कंप्रेसर ओवरहीट होता है, तो रिले ये ओवरलोड हमारे काम आता है और रिले ऑटोमेटिक ट्रिप कर जाती है, जो ओवरलोड कंप्रेसर को सप्लाई नहीं जाती, जिससे कंप्रेसर को बढ़ जाता है, जो हेड प्रेशर बढ़ता है। इसलिए कई केसों में OLP लगी होती है। ये है आपकी कॉन्टैक्टर की वायरिंग। मेन अर्थ हो गया, अर्थ आपको मैंने बता दिया है। ये आप AC की फ़ैन के किसी भी पेज के साथ इसको ज़रूर लगाएं, क्योंकि कंप्रेसर को अर्थ हमारी आउटडोर में रहना ही चाहिए, क्योंकि अर्थ में ये होता है कि हमारी सेफ्टी होती है। अगर शॉर्ट सर्किट हो जाए तो हमें अर्थिंग बेस में हमें काफ़ी फ़ायदा होता है कि हमें शॉर्ट सर्किट से बचाता है। तो ये है कॉन्टैक्टर की वायरिंग। रिले लगा सकते हैं, रिले बता दी हैं, ये पॉइंट्स है, यहीं से आप रिले स्टार्टिंग रिले आप इसी से एक थोड़ी सी कटिंग करके
रिले लगा सकते हैं, हाँ, जिससे आप स्टार्टिंग कैपेसिटर भी लगा सकते हैं। इसकी वायरिंग मैं अब नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ये वायरिंग है भैया, ये आपने शेयर करें और लाइक करें और कमेंट्स भी करें। तो ये वायरिंग आपके सामने है। ओके जी, नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलूँगा। मैं AP सिंह, मास्टर कुल सपोर्ट से। अगली वीडियो में मिलते हैं मेरे दोस्तों।